सतनाम श्री वाहिगुरु साहिब जी। एक ओंकार श्री वाहिगुरु जी की फतेह है। करनी नामा जो मक्के विच काजी रुकन दीन नाल होया। नानक आखे रुकन दीन सच्चा सुनो जवाब। पढ़ै सुनै जो प्रीत कर छुट्टै सब अजाब। दसवां जामा पहन कर बैठूं पुर करतार। औरंगजेब पातशाह स्यों युद्ध करूं बहु बार। टुक बाले अपना दे कै भेज दयांगा सिंह। देख उहना नूं बोल सी पातशाह औरंग। देख उहना वल घट सी भूल गया निफंद। आगे पैदा क्यों कियो भला ना कियो गोबिंद। अलोप होवांगा राज दे मन थापो गोबिंद। बचन पाल नहीं सकेंगे बहुत पड़ै गो जंग। फेर करूंगा खालसा वसे विच पंजाब। बरन चार का एक रूप देख करूं मैं आप। माजे विच होसनी लूटेंगे लाहौर। पोठो हार को सोध के फिर लेवेंगे पशौर। चौंकी अटक बहाल के खोले खैबर तंग। जलाल बाद को जीत के काबल होसी जंग। काबल राज बहाल के गजनी को फिर लेह। मुल्क हजारा सोध के कंधार कूच करेह। बलख बुखारा साध के फिर लेवें सिंध बलोच। उन मुल्कों को जीत के जबत करे सब लोग। मक्का मदीना रूम को मरहट्टा पील फरंग। दक्षिण पूर्व हिंद के जीत करेंगे जंग। दिल्ली तख्त पर बहेगी आप गुरु की फौज। शतर चुलेगा शीश पर बड़ी करेगी मौज। उदे अस्त लौ हमी है अवर ना रहसी कोय। सच्चे साहिब दे राज विच सतजुग होशियान। आग्या चले पंथ दी खाए न जम की बान। फौज फिरे अकाल दी मकड़ी न्याई होए। नीला बाना पहर के अवर ना दिसै कोय। सुनो काजी रुकन दीन सिंह करेंगे राज। मलेश शेख खप जाएंगे पीर मुरीद सुहाब। इको नाम सब जपेंगे तब वेखने आवे आप। बेईमान कसूमती देख ना सके प्रताप। रैयत होए सब मिलेगी सूबे थापे आप। धरती देवे अन्न धन प्रबत देंगे लाल। मेवे सब तर देंगे वेखे आप अकाल। वाहे गुरु सब जपेंगे मुक्त अपनी जान। धर्मशाल बहु होएगी छपै मसीत कुरान। प्रगट होए आप प्रभु हर मंदिर में आए। नाम कहावै वाहे गुरु सिंह मिले तब ताए। सच्चा पुरख अखाए के दिल्ली बैठा आए। पातशाही सुख स्यों करे वैरी रह न काए। जिद्दर देखे खालसा कंपे चौदां लोए। चौदां सहंसर बरख लग राज ऐसा ही होए। माया इकट्ठी करके देहो लंगर लाए। नंगा भुखा अर्थिया खाली कोई ना जाए। नानक आखी रुकन दीन एह वरतेगी रीत। करनी नामा जो पढ़े वधे साहिब स्यों प्रीत। दोही फिरे अकाल दी निंदक टिके ना कोए। बन प्रबत सब भजेंगे तरे जगत में जोए। राज करेगा खालसा या की रहे ना कोए। ख्वार होए सब मिलेंगे बचे शरण जो होए। राज करेगा खालसा आ की रहे ना कोए। ख्वार होए सब मिलेंगे बचे शरण जो होए। वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह।